देखने पे मालूम चल रहा है भी इसको पहले भी किसी ने रिपेयरिंग किया, कोई जुगाड़ लगाया। यूएसबी का लग रहा है मेरे को, रिमोट का 60 की सीरीज के अंदर। और इसके 8 ओम के ऊपर मैंने स्पीकर का लोड कनेक्ट कर दिया। तो मैंने क्या किया, अभी माइक 1 के अंदर इसका मैंने सिग्नल इसको हाथ लगाया, जो टूट गया यहाँ से। माइक 1 का, माइक 4 का और मास्टर का, इसको हमको ओरिजिनल ही लगाना पड़ेगा, निकाल के नया लगाएंगे। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं मिंदा इलेक्ट्रॉनिक यूट्यूब चैनल की ओर से। तो कैसे हो आप सब, बढ़िया हो। तो आज की जो वीडियो वो एक आहूजा कंपनी का SSB 60M मॉडल है, एम्पलीफायर है, हमारे पास रिपेयरिंग होने के लिए है। ये 60 वाट का एम्पलीफायर है, बहुत छोटा सा एम्पलीफायर है। तो इसको बाहर से इसकी कंडीशन देखने पे मालूम चल रहा है भी इसको पहले भी किसी ने रिपेयरिंग किया, कोई जुगाड़ लगाया। यूएसबी का लग रहा है मेरे को, रिमोट का सेंसर लगा हुआ है, IR सेंसर। और यहाँ पे जो इसकी वॉल्यूम टून है वो भी लोकल वाली डाली हुई है, जो नॉर्मल वाली होती हैं, बढ़िया हाई क्वालिटी वाली नहीं डाली हुई लग रही। तो दिक्कत ये अभी, पहली तो बात है ये ऑन नहीं होता क्योंकि इसकी वायर ख़राब है। वायर को हिला हलू के मोड़ मोड़ के चल रहा है। सीरीज़ में मैंने अभी कनेक्ट कर लिया इसको अपनी 100 वाट की सीरीज़ के अंदर। और इसके 8 ओम के ऊपर मैंने स्पीकर का लोड कनेक्ट कर दिया। तो मैंने क्या किया, अभी माइक 1 के अंदर इसका मैंने सिग्नल इनपुट कर दिया है। तो एक और बात है, अभी अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना, जिसकी वजह से आप सभी को हमारी तरफ से आने वाली सभी डेली वीडियो आपके तक जल्दी पहले पहुंचती रहे। बाकी आप हमारी पूरी वीडियो ज़रूर देखा करें ताकि आप सभी को कुछ ना कुछ सीखने को मिलता रहे। तो अभी क्या करते हैं, अभी सेट को करते हैं ऑन। तो ये हमारा ऑन हो चुका है, लाइट आ चुकी है। तो छोड़ते हैं मास्टर की, पहले माइक की वॉल्यूम मास्टर की सेंटर में कर लेते हैं। ट्रेबल मैंने सेंटर में कर रखी है, बेस मैंने 0 कर रखी है। माइक 1 की वॉल्यूम छोड़ते हैं। आवाज़ फटी फटी आ रही है, रुक रुक के आ रही है, क्लियर नहीं आ रही, कुछ नहीं हो रहा। ऐसे माइक 2 में चेक कर लेते हैं, शायद माइक 1 में दिक्कत हो। माइक 2 में भी सेम दिक्कत है। माइक 3 में भी सेम दिक्कत है। माइक 4 में चेक करते हैं। माइक 4 में भी सेम दिक्कत है। तो क्या करते हैं, अभी सेट को पहले खोलते हैं। खोलने के बाद फिजिकली चेक करते हैं क्या दिक्कत है, क्या नहीं दिक्कत है। मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग इसके जो ड्राइवर बोर्ड के अंदर दिक्कत है और वॉल्यूम टून की दिक्कत है, जो किसी ने मैकेनिक ने पहले डाली है, वो लोकल वाली डाली है। लोकल वॉल्यूम टून डालोगे, साउंड की क्लैरिटी नहीं अच्छी आएगी। वैल्यू की मिस्टेक कर दी तब भी ये दिक्कत आएगी। ड्राइवर बोर्ड के अंदर प्रीसेट की प्रॉब्लम होगी तब भी ये दिक्कत आएगी। वो कोई ना कोई फॉल्ट तो जरूर होगा। उसका सोल्यूशन क्या है, अभी इसको खोलते हैं, पहले डायग्नोस करते हैं, चेक करते हैं, बताते हैं आपको, फिर देखते हैं क्या होता है। तो अभी हमने इसका जो कैप उतार लिया है। तो अभी आप देख सकते हैं, अभी इसके अंदर 78.5 लगा हुआ था और जो आगे IR की वायर लगी थी उसको हमने ऐसे ही निकाल दिया, ऐसे छोड़ रखी थी। और जो अर्थ की वायर जैसे हमने यहाँ से इसको हाथ लगाया, जो टूट गया। यहाँ से जो ग्राउंड की वायर होती है, माइनस की कैपेसिटर जो लगी होती है कैपेसिटर के साथ में, जहाँ से ग्राउंड कॉमन किया जाता है, तो वो टूट गई। उसको भी हमको शोल्डर करना पड़ेगा। और साथ में इसका ड्राइवर बोर्ड भी निकाल के इसके दोनों प्रीसेट हमको चेंज करने पड़ेंगे। प्रीसेट चेंज करेंगे, उसके बाद इसकी ड्राई वोल्ट सेट करेंगे। ड्राई वोल्ट सेट करने से हमको इसकी जो साउंड की आउटपुट है वो बढ़िया मिल जाएगी। और दूसरी बात, जो जो हमारे स्विच इसके चेंज किए गए हैं, माइक 1 का, माइक 4 का और मास्टर का, इसको हमको ओरिजिनल ही लगाना पड़ेगा, निकाल के नया लगाएंगे। ये आप देख सकते हैं, जो ऑन ऑफ वाला स्विच आता है वॉल्यूम टून का, वो वाला किसी मैकेनिक ने लगाया हुआ है, जिसका पीछे का ऑन ऑफ वाला हिस्सा वो निकाला हुआ है। ऐसे गंदे काम मत किया करो यार। अगर कोई मैकेनिक काम करता है तो उसको चाहिए भी, जो भी हम प्रोडक्ट इसका निकाल रहे हैं वो ओरिजिनल ही लगाया जाए, तभी हमारा ये एम्पलीफायर बढ़िया काम करेगा। ऐसे अगर लोकल प्रोडक्ट डालोगे तो कभी भी आपका अच्छा काम नहीं माना जाएगा, ना ही उसकी आउटपुट की क्वालिटी बढ़िया मिलेगी। उस टाइम तो आप चला के किसी कस्टमर को डिलीवर कर दोगे,
बाद में आपको वो दिक्कत देगा, आपकी मार्केट में नाम खराब होगा। ऐसे कामों से बचना चाहिए। बाकी इसकी जो पावर कोड है उसको भी हम चेंज करेंगे, क्योंकि ये भी ऐसे हिलाने से बंद हो जा रही है, चल रही है, बंद हो रही है। ये 78 5 लगा हुआ है, इसको भी खोल देंगे। इसको जैसे कंपनी की तरफ से आता है ओरिजिनल ही रखेंगे, ओरिजिनल ही काम करेंगे, ओरिजिनल ही काम करेंगे। उससे क्या होगा भी, हमारा जो एम्पलीफायर एक नंबर बढ़िया बना रहेगा। तो करते हैं इसको रिपेयरिंग, दिखाते हैं फिर आपको खोल के क्या क्या इसके अंदर और प्रॉब्लम मिलती है हमको। तो अभी हमने इसका जो मेन पावर कोड है उसको भी चेंज कर दिया, और साथ में इसके जो दोनों प्रीसेट भी हमने चेंज कर दिए, एक 10K का और एक 501 नंबर का, जो 500 ओम का प्रीसेट होता है हमारा ड्राई वोल्ट सेट करने के लिए। तो ड्राई वोल्ट भी हमने 0.4 के ऊपर सेट कर दिया है। मेन कोड भी चेंज कर दी मैंने, इसको अपना 100 वाट की सीरीज के अंदर कनेक्ट कर दिया है। और साथ में इसका 10 एम्पेयर की रेटिंग का नया फ्यूज डाल दिया। नीचे से किसी ने ब्लैक कलर की वायर डायरेक्ट की हुई थी किसी मैकेनिक के द्वारा। बहुत अच्छे अच्छी क्वालिटी के मैकेनिक भी है आजकल। तो बाकी इसकी जो हमने वॉल्यूम टून चेंज किया वो आपको बता दें, हमने चैनल 1 माइक 1 की वॉल्यूम टून चेंज किया, माइक 3 की किया, माइक 4 की किया, और उसके बाद एक मास्टर की वॉल्यूम टून भी हमने चेंज किया। और जो वॉल्यूम टून निकाली है वो भी आपको दिखा देते हैं। और एक मैकेनिक की करामात देखो, आप करामात बोल सकते हो। B50K की वॉल्यूम टून है जो माइक 3 के अंदर डाली गई थी। माइक 1 के अंदर भी A10K जो हमारी वॉल्यूम टून होती है, जो ऑन ऑफ वाली लोकल वाली आती है, छोटे वाले एम्पलीफायरों में आती है, ये वाली निकाली गई हमने। तो कोई बहुत ही अच्छी क्वालिटी का मैकेनिक होगा जो इतना बढ़िया काम कर रहा था। आपको पहले पार्ट को पूरा अवेलेबल करना पड़ेगा अपने पास। अगर आपके पास पार्ट प्रॉपर है, आपको नॉलेज है एम्पलीफायर रिपेयरिंग की, तभी आप एम्पलीफायर रिपेयरिंग के ऊपर हाथ डालो, नहीं तो रहने दो। किसी का नुकसान काहे को करना है। ये 10K का प्रीसेट हमने चेंज किया, और 501 नंबर का जो 500 ओम का प्रीसेट है इसको भी हमने चेंज कर दिया। तो एक बार आपको मैं ड्राई वोल्ट भी दिखा देता हूँ। ड्राई वोल्ट देखने के लिए पहले आपको बता दें, मैंने इसको 8 ओम के ऊपर अपना स्पीकर लोड कनेक्ट किया हुआ है। आप देख सकते हैं 8 ओम के ऊपर मैंने स्पीकर लोड कनेक्ट कर दिया। और चैनल माइक 1 में मैंने सिग्नल इसका कनेक्ट कर दिया। बेस ट्रेबल का मैं थोड़ा सा वॉल्यूम फुल कर देता हूँ, मास्टर भी थोड़ा कम रखा है मैंने। तो मैं क्या करता हूँ भाई, आपको एक बार ड्राई वोल्ट इसकी चेक करा देता हूँ। ड्राई वोल्ट चेक करने के लिए ब्लैक ब्रो को हमने ग्राउंड पे लगा दिया। मल्टीमीटर को कर लेते हैं DC वोल्टेज के ऊपर। तो एम्पलीफायर को करते हैं आगे से ऑन। तो ये एम्पलीफायर हमारा ऑन हो चुका है, आप देख सकते हैं। तो ड्राई वोल्ट के लिए अब मैं गेट पिन के ऊपर लगाता हूँ 0.403, और ऐसे ही दूसरे वाले प्रीसेट के ऊपर ट्रांजिस्टर के ऊपर 0.408। तो ये प्रॉपर दोनों की 0.40 ड्राई वोल्ट हमारी सेट हो चुकी है प्रीसेट की मदद से। इसको अगर जितना ज़्यादा करेंगे तो ट्रांजिस्टर हमारे उतने ज़्यादा हीट होंगे और इसकी लाइफ कम हो जाएगी। तो अभी क्या करता हूँ, चैनल 1 में मैंने माइक पिन में सिग्नल इनपुट किया हुआ है। तो मैं क्या करता हूँ, मास्टर को थोड़ा सा कम, फुल से थोड़ा ज़्यादा, फुल से थोड़ा सा कम रखता हूँ मास्टर को। माइक 1 की वॉल्यूम आपको छोड़ के बताता हूँ। माइक 1 भी हमारा प्रॉपर चल रहा है। माइक 2 में भी चेक कर लेते हैं। माइक 2 भी प्रॉपर चल रहा है। माइक 3 को चेक कर लेते हैं। माइक 3 भी हमारा प्रॉपर चल रहा है। अभी माइक 4 चेक कर लेते हैं। ये मास्टर से भी हमारा वॉल्यूम कम हो रहा है। तो जो एम्पलीफायर अभी हमारा सक्सेसफुली रिपेयर हो चुका है। ऐसे आपको स्टेप बाय स्टेप अगर नॉलेज है तो स्टेप बाय स्टेप चल के इसको रिपेयरिंग कर सकते हो। 10 एम्पेयर की फ्यूज का रेटिंग का फ्यूज डाल दिया, बाहर 3 एम्पेयर या 5 एम्पेयर की रेटिंग का डालो, क्योंकि वायर के अकॉर्डिंग 5 एम्पेयर मैक्सिमम है इसको, क्योंकि इसका इतना लोड भी नहीं है। 60 वाट का सेट है हमारा। तो ये इसका आउटपुट ट्रांसफार्मर है और ये इसका मेन ट्रांसफार्मर है। तो अभी सेट हमारा बिल्कुल ओके हो चुका। जो हमारी वायर टूटी हुई थी उसको हमने दूसरी वाली पिन के साथ ग्राउंड कर दिया। इस एम्पलीफायर के अंदर अभी बिल्कुल भी नॉइस नहीं है। ड्राई वोल्ट आप इससे सेट कर सकते हो, क्योंकि कुछ टाइम बाद कार्बन आने की वजह से, मॉइस्चर आने की वजह से जो हमारे एम्पलीफायर के जो होते हैं प्रीसेट होते हैं वो ख़राब होते ही होते हैं। वॉल्यूम टून भी ख़राब होती है, और जितनी भी इसमें ख़राब थी वो हमने चेंज कर दी। तो बाकी जो आपको हमारी एम्पलीफायर रिपेयरिंग के ऊपर वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दें। बाकी कुछ गलतियां हमने बताई हैं वो उनका आप सुधार करो।
आपको वो टॉपिक कैसे लगे उसके बारे में हम हमको कमेंट करके अपनी राय जरूर दें। बाकी जब भी आप रिपेयरिंग करते हो तो आपके पास पहले तो कंपोनेंट प्रॉपर होने चाहिए। दूसरी बात है, रिपेयरिंग करो अच्छे से करो, सफाई का पूरा ध्यान रखो। मैंने पहले इसको अच्छे से साफ़ किया और जहाँ जहाँ शोल्डरिंग की वहाँ पे हमने पीसीबी के नीचे भी थिनर से साफ़ कर दिया, क्योंकि अगर पेस्ट लगी रहेगी तो अपन को दिखने में भी बढ़िया नहीं लगेगा, रिपेयरिंग भी बेकार लगेगी। तो ऐसी कुछ बातें होती हैं जिनको हम ख्याल रखेंगे तो अपनी रिपेयरिंग की क्वालिटी बढ़िया रहती है, मार्केट में नाम भी अच्छा रहता है। तो बाकी आपको फुल वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर दें, और हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो और हमारी फुल वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। थैंक यू।